क्या बेबी को बार बार हिकअप्स आ रहे हैं? न्यू मॉम्स पैनिक मत करो, बेबी के हिकअप्स बिल्कुल नॉर्मल होते हैं। इसका रीजन होता है इमेच्योर डायफ्राम। बेबी को थोड़ी देर सीधा पकड़ के रखो, जेंटल बर्प दिलाओ और अगर बेबी कंफर्टेबल हो तो थोड़ा मिल्क भी दिला सकते हो। रिलैक्स रहो, हिकअप्स खुद ही रुक जाते हैं। बस ध्यान रखो बेबी को सेमी अपराइट पोजीशन में फीड करो और फीड के बाद प्रॉपर बर्प जरूर दिलाओ। अगर बेबी इरिटेटेड हो या रिफ्यूज कर रहा हो तो फोर्स मत करना। ऐसी टिप्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो।